अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम टू द टेक एंड ट्रिक्स यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकॉन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। लाइक और शेयर करें अपने दोस्तों को। तो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि मैग्नेट स्विच के कनेक्शन कैसे किए जाते हैं। ये एक मैग्नेट स्विच है जैसा कि आप देख रहे हैं वीडियो में। तो सबसे पहले हम इसका जो कवर है वो खोलते हैं ताकि देखा जा सके कि इसके अंदर क्या कुछ है। दोस्तों, सबसे पहले ये है कि इसके ऊपर ये दो बटन लगे हुए हैं। ये ऑन स्टार्ट करने का बटन है ऑन करने का, और उसके बाद ये स्टॉप का बटन है ऑफ करने का। तो जो थोड़ा सा कवर उतारते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसके नीचे अंदर जो ये स्टॉप वाला स्विच है, ये ऑन वाली जगह है। ये जो जगह है ये अंदर रिले को ऑपरेट करवाती है। तो दोस्तों, ये मैग्नेट कॉन्टैक्ट है, इसका मैग्नेट स्विच है, ये इसके रिले कॉन्टैक्ट हैं। और ये जो है एक ओवरलोड रिले लगी हुई है मोटर प्रोटेक्शन के लिए। ये 3 फेज़ है। 3 फेज़ मोटर, छोटी मोटर के लिए 3-4 किलोवाट की मोटर तक के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है इसको। तो इसमें सेटिंग भी है, इसकी रिले सेटिंग ओवरलोड की 16 एम्पेयर से लेके हम इसको 22 एम्पेयर तक इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसकी जो इनपुट वाली साइड है वो ये है, लैन 1, लैन 2, लैन 3, लैन 1, लैन 2, लैन 3। यहाँ पे हम पावर इसको इनपुट 3 फेज़ देंगे। 3 फेज़ों के अलावा इसकी कोयल को दरकार होते हैं सिंगल फेज सप्लाई 220 वोल्ट। तो हम इधर देंगे ये, और ये A1 पे हम पॉजिटिव देंगे और A2 पे हम नेगेटिव सप्लाई देंगे। तो दोस्तों, ये कनेक्शन करने के बाद हम जो पावर लाइन है उसकी लैन 1, लैन 2, लैन 3 दे देंगे और सिंगल फेज सप्लाई न्यूट्रल और फेज यहाँ लगा देंगे। और इसके अंदर ये बॉक्स के अंदर ये कटिंग हुई है। इसको थोड़ा सा किसी चीज़ से चोट लगाएंगे तो ये कट निकल जाएंगे, सुराख हो जाएंगे, यहाँ से तारें इन हो जाएंगी। तो दूसरी तरफ इसको देखें तो ये इसकी आउटपुट, इधर से हम केबल अंदर गुजारेंगे तो ये इसके आउटपुट वाले टर्मिनल हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ है 2T1, 4T1 और 2T1, 4T2 और 6T3। तो आउटपुट की तार हम यहाँ से ले लेंगे और मोटर के कनेक्शन हो जाएंगे। तो उसके बाद हम इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये बड़ी अच्छी चीज़ है। एक छोटा सा बॉक्स बना हुआ है, इसमें ये ओवरलोड रिले भी लगी हुई है और मैग्नेट स्विच भी इसमें है। ये मोटर की प्रोटेक्शन के लिए है और इसमें पानी वाटर प्रूफ भी है, इसमें पानी जाने का भी कोई चांस नहीं है। इसको अगर सही तरीके से कनेक्शन करके इसकी जो होल है उसमें वर्मिंग प्रूफिंग कर दी जाए तो इसमें पानी जाने के कोई चांस नहीं है। तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा समझ लिया कि हम इसके कनेक्शन किस तरह कर सकते हैं। ये इसकी इनपुट वाली साइड है और ये इसकी आउटपुट वाली साइड है। दोस्तों, हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें।